لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا سيدنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواحنا لتراب مقدم الفداء ولعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب الحكيم والقرآن المجيد وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون صلوات بيت محمد وعلى صلى الله عليه وسلم سب سے پہلے تو خداوند متعال کی بارگاہ میں شکر گزار ہیں تشویش تھی کل کیا ہوگا ہر آدمی کو ہوتا ہے نا جیسے لوگ ستارے دیکھتے رہتے ہیں میگزینوں میں وہ جو چھوٹے چھوٹے پیراگراف آتے ہیں اخبار میں اسکارپیو کا کیا ہوگا فلانے کا کیا ہوگا کچھ بھی نہیں ہوتا आदमी देखते ही रहता है आगे वाला जो बना रहा होता है वो कहीं का कहीं चला जाता है तजस्सुस होता है आदमी को और अच्छी बात है कल का तजस्सुस होना बुरी बात नहीं है इसी तरह किताबों के अंदर शरायत क्या होंगी आखिरी ज़माने के हालात क्या होंगे क्या क्या चीज़ें होंगी आदमी बहरहाल पढ़ता रहता था सुनता रहता था हमें भी था और उसी लुत्फ़ और करम ने जो है वो इस नहज पर ले आए कि कुछ करो भी सही सिर्फ पढ़ते ही रहोगे क्या تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ انسان جستجو رکھے لیکن وہ جو ساری شرائط بہت ساری کتابوں میں آپ دیکھتے ہیں 200 چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہیں 300 چیزیں لکھی ہوئی ہیں کہ یہ ہو جائے گا وہ آلموسٹ دنیا پہ نگاہ رکھیں تو سب وہ جو ہیں کچھ چیزیں کہ مثلا آسمانی آواز کا آنا یا فلانی جگہ یہ چیز ہو جانا جو 6-7 جو بہت قطعی شرائط ہیں وہ ہونا ہے وہ شاید ایک دن میں ہو جائیں ہو سکتا ہے ان کو سالوں لگ جائے وہ خدا کی مرضی ہے لیکن گراؤنڈ سچویشن جو ہے وہ آلموسٹ نیئرسٹ ہو گئی ہے امام کے جو ہے وہ اس کے لیے لیکن سوال یہ ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوں اس پورے سسٹم کو ایکوائر کرنے کے لیے کیونکہ جو آنے والی حکومت ہے وہ ابھی آپ کے یہاں تو ڈر لگتا ہے حکومت بولو بھی تو پتہ نہیں یہ نہ کوئی اور کچھ اور سمجھے اور ہمیں باہر کر دے گئی تو مطلب وہ جو امام کی حکومت ہوگی بھائی تو اس کو ہر کوئی مانتا ہے چاہے وہ کوئی بھی فرقہ ہو وہ بھی مانتا ہے اور ایون دوسرے مذاہب بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ آنے والا کوئی ایک شخص ہے اور وہ شخص کی صفات اس کی کوالٹیز جو ہیں وہ ایک ہی ہیں وہ مشترک ہیں کامن ہیں بہت سارے دوسرے مذاہب کے اندر بھی بس نام کا فرق ہے یہ تو نہیں کہا کہ بالکل ہی کوشش نہیں کرو درک نہیں کر سکتے اس حقیقت کو نہیں کر سکتے لیکن کچھ تو کر سکتے ہو آیت اللہ جو ہے وہ ملک جواد ملکی تبریزی بیان کرتے ہیں اور بھی علماء بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء پورے سال کی راتوں کو درک کرتے تھے کیوں تاکہ پورے سال کی راتوں اور رمضان کی راتوں میں فرق کیا ہے جب تک آپ اپنے آپ کو وہ اپنے اندر کی چیز کو آن نہیں کریں گے آپ کو محسوس نہیں ہوگا یعنی آپ سوچیں نا کہ یہ کون دیکھیں فزیکلی اگر آپ دیکھیں تو وہی دن ہے وہی رات ہے ایک ڈے میں چاند نکلتا ہے تو آپ کی ڈیٹ چینج ہو جاتی ہے لیکن خدا اس فزیکل سسٹم میں کیا تبدیلی لا رہا ہے کہ آپ آہ کریں گے رمضان میں یعنی سانس لی تسبیح بن گئی بھائی کیا ہے آپ تو وہی ہیں ہوا بھی وہی ہے فلانا وہی ہے نہیں کچھ ہے کہ خدا کائنات کی آکسیجن کے اندر تسبیح کو نفوذ دے رہا ہے کچھ تو ہے سانس لی
یسبحو للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, تسبیح ہو رہی ہے, کائنات تسبیح کر رہی ہے, زمین آسمان اس کے اندر جو کچھ ہے تسبیح ہے, ذکر ہو رہا ہے. آپ سانس لے رہے ہیں آپ تسبیح کر رہے ہیں, یعنی یہ سسٹم, اس کو اصل یہ ہے. ہم کہیں اور چلے جاتے ہیں ماہ مبارک رمضان میں. رمضان چوتھے امام امام سجاد علیہ السلام امام ارشاد فرماتے ہیں دعائے ودائے ماہ مبارک میں, جو 46 نمبر ہے دعا کا صحیفہ سجادیہ میں, کہ کاش کہ یہ مہینہ ختم نہ ہو. لیکن آپ اپنے آپ سے پوچھیں, میں اپنے آپ سے پوچھوں, کبھی ہم نے یہ کہا کاش کہ یہ مہینہ ختم نہیں ہو؟ ہم تو کہتے ہیں کب نکل رہا ہے چاند, کب نکل رہا ہے, بے چینی شروع ہو جاتی ہے. 23 کے بعد 24-25 مسلمانوں کا بس چلتا ہے تو 25 کو ہی چاند نکلوا لیتے, کہتا بس ٹھیک ہے یار 23 تک ہو گیا, کافی ہے, روزے کے رکھ لیے مولا پروردگار, اب اور کتنے. نہیں, ہم اس حقیقت کو نہیں پہنچ پا رہے. جب ہم اس حقیقت کو پہنچیں گے اذان محترم, تو ہم اپنے لمحات کو ضائع نہیں کریں گے. قرآن کی ایک آیت کی تلاوت قرآن کے پورے قرآن کے حساب کے برابر ہو جاتی ہے تلاوت کرنا, قرآن کی حقیقت کو درک کرنا. یعنی انسان کوئی اور انسان ہو جاتا ہے ماہ مبارک رمضان میں. اس تک پہنچنا یعنی اپنے وجود سے ایکسیپٹ کرنا, نہیں کرتا رمضان گزر جاتا ہے, انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا, انسان ویسا کا ویسی رہتا ہے, کوئی چینج نہیں آتی. جو تھوڑی بہت داڑھی رکھی تھی بعض لوگوں نے, وہ بھی جو ہے عید والے چاند رات کو جو ہے وہ صاف ہو جاتی ہے. ذہنی محترم بعض اوقات انسان غلطی ہو جاتی ہے, انسان اوہ اب تو سن لیں گے, اب تو بند نہیں, رمضان تو رمضان میں تھوڑی سنتے ہیں, پھر رمضان کے بعد سنیں گے. نو اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں حرام کی ہیں وہ رمضان میں بھی ہیں, رمضان کے بعد بھی ہیں. بھائی رمضان تو پریکٹس تھی آپ کے لیے کہ جو حرام ہے اس کو 11 مہینے بھی حرام کرنا ہے. حلال تھوڑی ہو رہی ہے, جو حرام ہے وہ حرام ہے. یہ ایک موقع ہے ظاہر, مطلب اس کو بہرحال در کرنا. یہ کیا ہے در کرنا؟ انٹرنل ہے, ایکسٹرنل نہیں ہے. اسی لیے امام کون ہے؟ ایک مہینہ درک نہیں ہو رہا جس کے اندر قرآن آیا تھا, مہینہ درک نہیں ہو رہا تو قرآن کیا ہوگا, اور ناطے کے قرآن کیا ہوگا؟ وہ کہ جس کے اوپر تنزل الملائکہ تو والروح نازل ہو رہی ہیں. کس پہ نازل ہو رہا ہے؟ اس پر نازل ہو رہا ہے. وہ خود کیا ہوگا؟ وہ یوسف زہرا, وہ کہ جو استم وجہ ساکت کائنات ہے, وہ کہ جس کی وجہ سے ہوائیں, خوشبوئیں, رنگ, نیکیاں بکھر رہی ہیں, وہ کیا ہوگا؟ وہ کیا ہے؟ اس کو درک کرنا, اس کی وادی میں آنا. وادی ہے, ملک جو ہے وہ امام کا ملک ہے. اس ملک میں امام کی حکومت میں داخل ہونا آسان نہیں ہے, ورنہ 72 لاکھ لوگ کربلا پہنچ جاتے, 72 ہزار پہنچ جاتے. 72 کیوں آئے؟ کیونکہ ہر کوئی آ نہیں سکتا. اس تک تیار کرنا ہے. یہ تیاری ہے. ماشاءاللہ آپ سب جوان, آپ کے چہرے, آپ کی جو قلب کی کیفیتیں ہیں وہ اپنے امام کے لیے دھڑکتی ہیں. خدا کا شکر کریں, کروڑوں لوگوں کے اندر سے خدا نے تھوڑے سے لوگوں کا انتخاب کیا ہے کہ جو اپنی نمازوں میں, دعاؤں میں الاجل کہتے ہیں. اللہ جل جلالہ.
درود بھیج دے محمد و آل محمد. خوب یہ توفیق الہی ہے, کوئی بھی چیز ان کا ذکر نہیں کر سکتی جب تک وہ نہ چاہے. ان کا ذکر آسان نہیں ہے. اب یہ کہ بہرحال ہم جس دور کے اندر ہیں, زارے محترم حالات آپ کے سامنے ہیں اور حالات کی گفتگو آپ کے سامنے کرنا, یعنی بہرحال آپ جانتے ہیں جو اس ٹائم خطے کی سچویشن ہے اور پولیٹیکل جیوگرافیکل اکنامیکل حالات آل اوور دا ورلڈ اس ٹائم جو سچویشن میں نہج پہ پہنچا ہوا ہے دنیا جو ہے وہ بہرحال ظاہراً ایسے لگتا ہے کہ جیسے ابھی پھٹ جائے گی اور ہر آدمی ایک کرب کے عالم میں ہے. بیماریاں مصیبتیں چیزیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں, آخری زمانہ ہے اور یہ ساری چیزیں ڈیفائنڈ ہیں. حالات حلیے اخلاق چیزیں بے حیائی برائی یہ سب چیزیں حرام حلال ہو چکا ہے آپ کے سامنے. خوب اتنی تیزی سے یہ کچھ عرصے کے اندر یہ چیزیں پینیٹریٹ کر گئی ہیں. اسی طریقے سے ایک پہلے ذہن میں کانسیپٹ ہوتا تھا جو ڈالا جاتا تھا کہ جی برائی پھیلے گی تو امام آئیں گے, تو پھر کیا کریں, برائی پھیلاؤ. جی ہم برائی پھیلائیں امام آئیں گے, بھائی اللہ کے بندے تم مر جاؤ پھر کیا ہوگا اسی برائی میں, تمہارا حساب کتاب کیا ہوگا. ایسا نہیں ہے, اچھائی برائی سے زیادہ ہوگی تو غالب آئے گی. آپ اپنے آپ کو اچھائی کے لیے تیار کریں. برائی جو کر رہا ہے وہ کرنے دیں, روک سکتے ہیں تو روکیں, لیکن آپ اپنی ذات کے لیے آپ اس کا حصہ نہیں بنے. آپ اپنے آپ کو اس کا دیکھیں, یہ لاجیکل عقلی طور پر اور ہسٹوریکل پروف ہے. یہ اس میں دوسری بات نہیں ہے کہ وہ شخص نہیں آئے گا جب تک اس کو ایکسیپٹ کرنے والے تیار نہیں ہوں گے. آپ کے سامنے چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام امام کی جو ہے وہ آپ کے سامنے شخص امام کی خدمت میں آیا, خراسان کا رہنے والا تھا اور یہ واقعہ آپ سن چکے ہیں کئی دفعہ, میں نے بھی بیان کیا ہے. آیا کہا مولا آپ آئے قیام کیوں نہیں کرتے, خراسان میں لوگ تیار ہیں اور یہ اور وہ ہے, اتنے سارے لوگ ہیں اور آپ کو تو اتنے تھوڑے سے لوگ. امام نے بولا اچھا, امام نے قریب میں تندور تھا, امام نے بولا تندور میں آگ لگاؤ. تندور میں آگ لگائی گئی, آگ لگ گئی, امام نے بولا کود جاؤ. مولا ہاں کود جاؤ. مولا وہ کیا ہوگا, میرا پیچھے بچے یہ وہ. ٹھیک, ابھی بات کر رہے تو دیکھا کہ امام کا ایک صحابی آیا, لکڑیاں رکھا ہوا آیا. امام نے اسے بولا کہ تندور میں کود جاؤ. اس نے یہ نہیں پوچھا کب کیوں کیسے, لکڑیاں پھینکی چلا گیا. اب امام اس سے باتیں کر رہے, اچھا خراسان کے لوگ اور کیسے ہیں اور کیا ہے وہاں پہ. اب یہ بتا رہا ہے لیکن اس کی نگاہ پریشانی تندور کی طرف ہے, وہ تو جل گیا ہوگا, اس کا کیا ہوگا. امام پوچھا کر رہے, تھوڑی دیر میں امام نے بولا اس کو دیکھتے کیا ہو. دیکھا تو وہ پھولوں میں بیٹھا ہوا ہے. مسئلہ کیا ہے, دیکھیں یہاں پہ ایکسٹرکشن کیا ہے. ایکسٹرکشن یہ ہے کہ اطاعت امر الہی کی. امام نے کہا کہ اس جیسے 40 لے آؤ, 40 ہم قیام کر جائیں گے. اب یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ یار ہم بھی کر لیتے, نہیں کہنا آسان, کرنا بہت مشکل ہے, بہت مشکل, حقیقتاً مشکل ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ میں خود ہوں, میں خود پھنس گیا ہوں, میں خود پھنسا ہوا ہوں. میں نے اپنے آپ کو دنیا میں دھسا دیا ہے. ظاہراً میں بھی آپ کو لگتا ہوں کہ اتنا امام کا ذکر کرتا ہے ماشاء اللہ, کہ کچھ لوگ ہمارے بارے میں خوش گماں ہوتے ہیں کہ بھئی آپ تو مولا سے ملتے رہتے ہوں گے, خدا کرے کہ ایسا ہو. حضانِ محترم انسان اپنے نفس کا شکار ہو چکا ہے,
दुनिया का निज़ाम ऐसा डिज़ाइन किया गया है कि हर आदमी फंसा रहे, और ये जब तक फंसे रहेंगे ये अपनी इस्लाह नहीं करेंगे, और जब तक इस्लाह नहीं करेंगे कुछ नहीं कर सकते। दुश्मन क्या है? दुश्मन का काम क्या है? शैतान का काम क्या है? शैतान ने इजाज़त मांगी है कि मुझे दे, मैं इनको वरगलाऊँ, मैं इनको अगवा करूँ, मैं इनको वसवसे डालूँ। अब जो वसवसों में आ गया क्या, वहाँ जो इमाम तक पहुँचता है वो हालत ज़िक्र में है, और जो हालत ज़िक्र में है इसका नहीं हाथ में उसकी तस्बीह है या डिजिटल तस्बीह है, ना, अच्छी बात है इंसान तस्बीह पढ़ता रहे, इंसान का जहन उस तरफ, ना, हालत ज़िक्र असल में ऐसी हालत है कि इंसान की तवज्जो मुतमरकज़ है अपने परवरदिगार पर। सिर्फ ऐसा नहीं है कि उसने अल्लाह अकबर की नमाज में खड़ा हुआ तो नहीं, बाजार में खड़ा है, तवज्जो उसकी है कि खुदा मुझे देख रहा है, हालत जिक्र में है वो, घर के अंदर है, हालत रिश्तों में नफरतें मुश्किलात परेशानियां बातें, तवज्जो खुदा देख रहा है, जो मैं कर रहा हूं खुदा के लिए। किसी ने बुरा किया कोई बात नहीं, क्यों, मैंने तो खुदा के लिए किया था, इसके लिए नहीं किया। जिक्र ये प्रैक्टिस चाहिए। जाने मोहतरम मैं खुलासा कर पाऊंगा, मैं को इतना आपकी खिदमत में बहुत बयान नहीं कर पाऊंगा, खुलासा जो है उस वादी में दाखिल होना हालत जिक्र है। जो जिक्र में है वो ही जहां पहुंच सकता है। अब ये बहरहाल हालत जिक्र कैसे इमाम के सामने इंसान को हाजिर करेगी, यानी मैं क्या करूं, मौलाना साहब मैं तो बात भी करता हूं, गुफ्तगू भी करता हूं, मैं तो फलाना भी करता हूं। जो इंसान गुनाह गलती मासियत मकरूहात अंजाम देता है वो हालत हालत गफलत है, और दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। जैसे ही इंसान हालत जिक्र से बाहर निकलता है गलती कर बैठता है, गलती कर देता है। आप हालत जिक्र में थे, नमाज पढ़ी, इबादत पढ़ी, मोबाइल आपने जेब से बाहर निकाला, कोई चीज़ गलत आ गई, जिक्र में थे तो आपने उसको इग्नोर कर दिया, जहाँ पॉज कर लिया, रुक गए, देखना शुरू किया, इसका मतलब है हालत गफलत आ गई है। अब कितनी देर में आप रिवर्ट होते हैं ये आपकी हालत जिक्र जो की होगी वो बताएगी। अगर हालत जिक्र का लेवल बढ़ता चला गया है तो हालत गफलत का टाइम कम होता चला जाए, लेकिन अगर नहीं है तो फिर गफलत में रात गुजर गई, सुबह फजर भी गई, फिर कैफियत इस्तराब। आजकल ना लोग कहते हैं मौ साहब इस्तराब है बहुत ज़्यादा, बेचैनी है, सकून नहीं है। सकून कहाँ मिलेगा आपको, हालत गफलत में सकून नहीं है, सकून सिर्फ जिक्र में है। अला बिज़िक्र अल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, आगाह हो जाओ कि अल्लाह का जिक्र दिलों को इत्मीनान देता है। वो अल्लाह का जिक्र क्या करूँ मैं, शख्स आया वही हमारे पास तो कुछ नहीं, हमारे पास तो मासूमीन का दरवाज़ा है, शख्स इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलाम, इमाम की खिदमत में आया, इमाम से पूछा कि मौला ये जो कुरान में परवरदिगार ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह का जिक्र दिलों को इत्मीनान देता है, ये कौन सा जिक्र है? तो इमाम फरमाते हैं नहनो जिक्रुल्लाह, हम अल्लाह का जिक्र। यानी अब जो इमाम को देख रहा है वो हालत जिक्र है। अब मैं कैसे रहूं हालत जिक्र में, मौला आप तो गैबत में हैं, तो आवाज़ यही आएगी कि अपने आप को बुलंद करो, उस मकाम पे आओ कि अगर तुम नहीं देख सकते तो ये दर्क इदराक इतना बढ़ा लो कि हम तुम्हें देख रहे हैं। हकीकत है मैं नहीं देख सकता, इमाम तो देख रहे हैं,
आलम दीन अभी 15 शाबान की कॉन्फ्रेंस थी, मैं कुंभ में था, अच्छे आलम दीन थे, वो गुफ्तगू कर रहे थे, तो उन्होंने फरमाया कि कुछ दोस्त थे जो हर शब जुमा मस्जिद जमकरान जाते थे, इमाम की मोहब्बत में, इमाम के साथ अपनी बैत को इनहेंस करने के लिए, तजवीज करने के लिए। एक उनमें से जो था, एक दिन उसकी कैफियत बहुत बेचैन हुई, तो वो वक्त से पहले पहुंच गया जहां वो सब जमा होते थे, फिर पैदल जाता। जब वहाँ पहुँचा तो पहले आ गया था, तो कोई था नहीं, तो उसने बोला मुझसे तो सबर नहीं हो रही, चलना शुरू हो गया। चलते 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 रस्ते में अपना दर्द दिल इमाम से बयान करने लगा, मौला ऐसा, मौला वो है, मौला ये है, मौला इस तरह है, मौला आप कब आएंगे, मौला कैसे होगा ये सब। ये करते करते पैदल चलते चलते पहुँच गए। जब वहाँ पहुँचा उसके बाद इबादत कर, उसके दोस्त पहुँचे पीछे, कहा भाई तुम, कहा मैं माजरत चाहता हूँ, आज मेरी कैफियत बहुत बेचैन थी, मुझसे सबर नहीं हुआ, तो मैं पहले आ गया। कहा किसके साथ थे? कहा नहीं अकेला। कहा अकेले? कहते जब कुछ लोग वापस आ रहे थे तो हमने पूछा कि तुमने उनको देखा है? तो कहा हाँ हमने देखा है, वो किसी सैयद के साथ पैदल जा रहा था। हालत जिक्र है, जाने मोहतर आप नहीं देख सकते, मैं नहीं देख सकता, लेकिन हमें नहीं पता कि जब हम, बात वही है कि आप अपने वजूद से दर्क करें तो आपके बराबर में इमाम होंगे, आपको इमाम देख रहे हैं। ये तो इमाम खुद फरमाते हैं, हफ्ते में 2 दफा तो तुम्हारे अमाल हमारे पास आते हैं। वैसे भी इमाम, जब आप इमामत को डिफाइन करते हैं और इमामत की खसूसियात और इमामत की हाकमियत को बयान करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि इमाम देख रहा है मुझे। और ये मैं कई दफ़ा वाकयात आपकी खिदमत में तारीख से पेश कर चुका हूँ, बहरहाल जवानों के लिए, उसको कैसे इमाम देख रहे हैं। खूब छठे इमाम का वाकया मैं आपकी खिदमत में कई दफ़ा पेश, शख्स इमाम का चाहने वाला है, इमाम की खिदमत में आया और इमाम से मौला के ऐसा ऐसा है, इमाम ने पूछा तुम्हारा भाई कैसा है, वो इमाम को फरमाता है कि मौला अच्छा है, आपके मामले में एहतियात करता है। मैंने एहतियात का मतलब, यानी आपके मामले में अभी शक पर है कि आप हक हैं या नहीं है, यानी मैं इसलिए एहतियात करता है कि भाई ये करूं कि नहीं करूं, मैं इस तरह मानूं कि नहीं मानूं, एहतियात करता है। इमाम ने कहा अच्छा, कहा जब इमाम ने कहा वापस जाना तो अपने भाई से पूछना, तो फलानी जगह फलाने रस्ते में फलाने दरख्त के नीचे उसने एहतियात क्यों नहीं की? अब इसको तो पता नहीं था, ये गया भाई से बोला कि मैं मौला की खिदमत में गया, मौला ने आपका पूछा तो मैंने ये बताया, तो मौला ने कहा कि उससे पूछो कि फलानी जगह फलाने दरख्त के नीचे उसने एहतियात क्यों नहीं की। उसका रंग उड़ गया, जर्द हो गया उसका चेहरा। कहा क्या हुआ? कहा मगर वहां तो कोई मौजूद नहीं था। कहा माजरा क्या है? कहा बहरहाल ऐसे ऐसे था, मैं सफर पे जा रहा था, मेरे साथ एक शख्स था, वो अपनी कनीज के साथ था, बस मेरा दिल जो है वो रास्ते में उस पर आया, मैंने किसी बहाने से उसको भेजा और फिर कोई भी नहीं था, खलवत थी, तनहाई थी, और बहरहाल मैंने दरख्त के नीचे, इमाम, मसला हमारा ये है, हमारी इमामत हम पर अभी तक सही तरीके से रिवील नहीं हो पाई। इमाम किसे कहते हैं? को मोस्टली हम लोग पैदा हुए ऐसे घरों में, अल्लाह कितना एक, पंचतन 5, इमाम 12, बचपन से हमारे दोस्त बैठे होंगे, अहले सुन्नत भी होंगे यकीन, और भी दोस्त होंगे, लेकिन अक्सर हम लोग जो है वो, तो हम तो वैसे हम लोग जस्तजू नहीं करते, हम स्ट्रगल नहीं करते कि इमाम कहते किसे हैं। जिसे पता चल जाए इमाम क्या है, वो वैसे ही था कि जा आग में कूद जाओ, कूद गया हूं। क्यों? वो जानता था कि ये उसी का नुमाइंदा है जिसने इब्राहिम के लिए आग को, आग को ठंडा और सलामती वाला बना दिया, उसका नुमाइंदा है, इख्तियार है, इसके पास भी कर सकता। मसला ये दुनिया थोड़ी है, जो इनको अदराक कर गया, मीसम वक्त आएगा,
लटकाए जाओगे, जबान काट दी जाएगी। नीसम ने ये नहीं पूछा क्यों, कब, कैसे, एक ही पूछा, मौला हक पे हूंगा, यानी हक यानी आपको मानता रहूंगा ना, बस मौला मसले उसी दरख्त को पानी देता रहूंगा मैं, क्यों? आप अकली तौर पर दुनियावी तौर पर देखेंगे तो खुदकुशी, खुदकुशी थोड़ी है, मसला पहचान है, इदराक है। शमा गुल कर दो, जन्नत भी दे दी, बैत भी हटा दी, मैं राजी भी हूं, कोई नाराजगी नहीं है, चले जाओ, जंग सुबह मेरे से तुम्हारे साथ नहीं है। शमा रोशन की, तीन दफा हुआ, क्यों नहीं गए? जानते थे ये जो हस्ती है असल हयात यही है। नारे तकबीर, अल्लाह अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या इमाम। हयात यही है, कहां जाए हयात छोड़कर के मौत के पास जाए, ये कटना मौत थोड़ी थी, ये तो हयात है, और ऐसी हयात है कि आज आप हर नमाज के बाद सलाम करते हैं, अस्सलाम अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलाद अल हुसैन व अला असहाब अल हुसैन, यानी क्या है, यानी जिंदा है, और ऐसे जिंदा है कि हम सबको बचा रहे हैं। खूब ये जब तक दर्क नहीं होगा, जब तक अपनी जान से रू बाहर नहीं आएगी, जाने मोहतरम आसान नहीं है, मैंने कहा ना आपको, रू हयात में बाहर आए तो कमाल है। इस काबिल अपने आप को करे कि इंसान उस आलम को तर करे, वो जो इमाम की हुकूमत है, वो खसूसियात। आप देखें कि जो साथ हैं वो कौन है, खुद पैगंबर अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला मोहम्मद व अला मोहम्मद, खुद सरकार इरशाद फरमा रहे हैं, उलाए का रुफकाई, कौन वो मेरे दोस्त हैं, कौन जो आखिरी के साथ होंगे, राय करो फखाई, आसान बात है, खातमुल अंबिया महबूब किबरिया उनको इस तरह पुकार रहे हैं। फिर मौला कायनात ने जो बलागा में उनकी खसूसियात को बयान कर रहे हैं, ये इन चीजों को अपने अंदर इजाद करना है, और ये इजाद जब होगा, देखें वो दौलत करीमा कि जिसे हर किसी ने अलग अलग तरीके से बयान किया, अरस्तु ने भी बयान किया है, बोली सीना फराबी सब ने उस हुकूमत को बयान किया है जो आएगी, अपने अपने तरीके से, अपने फलसफे से उन्होंने बयान किया है, एक ऐसी हुकूमत कि जहां बहुत सारी खसूसियात हों, दुश्मन भी जो ज़ाहिरी इंसानियत का दुश्मन है वो ये समझता है कि बहरहाल एक ऐसी चीज़ होगी, ऐसी जगह होगी कि बस अब जहाँ ज़ाहिरी तौर पर अच्छाइयाँ होंगी, वो खुद एक ऐसे शहरों की तलाश में है, वो खुद आप फिल्मों के अंदर बाज में ऐसी जगह दिखाई जाती हैं कि दुनिया तबाह हो गई है, मगर जो है वो एक जगह कोई है जहाँ पर बड़ी अच्छी ज़िंदगी है, सरसब्ज़ ज़िंदगी है, कुछ ज़िंदगी है, बहुत सारी तरीके से ये ये सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं है दुनिया की इंडस्ट्रियाँ, ये बाकायदा थॉट्स, बाकायदा नज़रियों को लोगों के जहनों में आमादा करने के लिए तैयार किया गया। बहुत सारी चीज़ों को पहले से बयान करते हैं, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, होता थोड़े दिनों में होना शुरू हो जाता है, वो पहले से जहनों को तैयार करते हैं, वो अपने हिसाब से तैयार कर रहे हैं, उन्होंने जो है वो मसाया भी जो है वो कुछ अरसे पहले बनाई थी, अभी जो है वो हजरत मूसा पे भी आने वाली है नई सीरीज, वो अपने हिसाब से लोगों के जहन तैयार करते हैं, उनके नज़दीक भी एक ऐसी जगह हो कि जो
जो बहुत अच्छी होगी, आबो हवा अच्छी होगी, सरसब्जा होगा ज़िंदगी, लेकिन उनका अपना अलग हदफ है। यहाँ पर भी जो खसूसियात बयान की गई हैं, मैं बहुत चीदा चीदा आपकी खिदमत में उस मुमलिकत की, वो खसूसियात इलाही खसूसियात हैं कि उनका होना और उस तक पहुँचना ही हमारे लिए जो है वो कमाल है। सलवात भेजते मोहम्मद वाले। लेकिन ज़ाहिर है जिस तरह दुनिया की चीज़ों में, दुनिया की किसी ऑर्गेनाइजेशन में, दुनिया की किसी कंपनी में एंटर होने की शराइत है, इसी तरह उस मुमलिकत में दाखिल होने की शराइत है। उसको अगर आपने अपने लिए तैयार कर लिया तो फिर आपको ख़ुद बुला लिया जाएगा। जैसे आप अपने आप को इस काबिल करें कि आपका जो भी प्रोफेशन है वो बहुत अच्छा हो, आप उसमें आपका तजुर्बा हो, डिग्री हो, एजुकेशन हो, और लिंक्डइन पे आपकी प्रोफाइल अपडेट हो, तो दुनिया की कोई भी कंपनी आपको लिंक्डइन से सर्च करती है, प्रोफेशनल्स को उठा लेती है। तो ये आपको नहीं ढूंढना पड़ता, वो कंपनियां आपको ढूंढती हैं। तो आप और हम अपने आप को इस काबिल करें कि हमारी कीमत लगे किस में, उस दुनिया के बाजार में कि जहाँ पर जो है वो ख़रीदा जाता है। और मैं यहाँ पर हमेशा इस बात पे आता हूँ, तो शहीद मोहसिन हुज्जाजी का एक जुमला कि जो उसने अपने बेटे को वसीयत में, बेटा उसका 2 साल का था, अभी तो बहुत बड़ा हो गया माशाल्लाह, उसने अपने बेटे को यही कहा था कि बेटा दुनिया बहुत पुराशोब है, फितना है, मुश्किलात है, लेकिन कोशिश करना कि अपने आप को इस काबिल कर देना कि खुदा तुम्हारा ख़रीदार बन जाए। तो अपने आप को इस काबिल करें कि इमाम वक्त आपके ख़रीदार हों, आपको ख़रीदा जाए। आपको किसी ने, हज़रत यूसुफ़ को बाजार मिस्र में ख़रीदा गया, तो जब ख़रीदा जाएगा तो हो सकता है ग़ुलाम थे, लेकिन जब पहुँचे तो फिर मिस्र के बादशाह हो गए। तो अपने आप को जाने मोहतरम, लेकिन आप अगर हज़रत यूसुफ़ की फिर ज़िंदगी को देखें तो किस तरीके से उन्होंने गुजारी है। जिंदान को फौकियत दी दुनिया के फसाद से, कहा परवरदिगार मुझे तू जिंदान भेज दे, ऐसी दुनिया मुझे नहीं चाहिए। अब हम कौन से जिंदान में जाएं? तो कम से कम अपनी तन्हाई और खलवत को इजाद करें कि जहां पर आप अपने आप को अपने खुदा के करीब कर सकें। अपने 24 घंटे में कोई टाइम अपना ऐसा रखें। माह मुबारक रमज़ान आ रहा है, बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। घर वाले भी आपको ज़्यादा नहीं बोलेंगे क्यों बेटा 3 नमाज़ें पढ़ रहे हो। बोला भाई पढ़ रहे हैं, अभी पढ़ने दें, अभी क्या हो गया कुछ, कोई कुछ नहीं आए। वैसे भी माह मुबारक रमज़ान में तो जो नहीं भी होता वो भी रोज़े रख रहा होता है, सब मुसलमान हो जाते हैं, अच्छी बात है, आप और हम भी हो जाएँ। इसको फ़ायदा जो है वो उठाएँ, ये फिर दोबारा ऑप्शन नहीं आएगा। पहली जो सिफत है आलम महदवियत की, उस हुकूमत की, वो क्या है? वो अदालत है, जस्टिस है। अदालत के सादे मायने क्या हैं? अदालत के मायने सादे क्या हैं कि जो चीज़ जहाँ होनी चाहिए वहाँ रखो। मिसाल के तौर पर ये झंडा यहाँ पर अगर यहीं पर है, इसी जगह ये है, तो ये अदालत है, यानी ये जस्टिस कर रहा है कि ये यहाँ रखा हुआ है। फूल यहाँ होने चाहिए वहीं पर है, पानी यहाँ होना चाहिए, माइक यहाँ हो, यह ज़ाहरी तौर पर यह अदालत है। आप जहाँ बैठे हुए ये अदालत है, अब आप सारे स्टेज पे उड़ के आके बैठ जाए तो ये अदालत नहीं है। तो जो चीज़ जहाँ होनी चाहिए उसको वहाँ रखना असल में सादी सी बात है, अदालत है। अब ये जो ये सबसे इम्पोर्टेंट है इस टाइम दुनिया में, सबसे ज़्यादा मुश्किल किस चीज़ की? जस्टिस की। तो है जस्टिस है ही नहीं, कहीं पर भी नहीं है। इंसान घर में भी नहीं कर रहा, इंसान अपने आप से भी नहीं कर रहा जस्टिस, अदालत नहीं कर रहा इंसान, अपने नफ्स पे जुल्म कर रहा है। ला इल्ला इल्ला अन सुभाना का इन्नी कुंतु मिनज जालिमीन, जालिम अदालत के मुकाबले में है। जो जुल्म कर रहा है वो अदालत नहीं कर रहा। सबसे पहला जालिम कौन है? मैं खुद हूं। मैं बाहर जो अदालत ढूंढ रहा हूं, पहले अपनी अदालत तो बेहतर करूं, जो जिस चीज का वक्त है उसको उस पर अंजाम दूं। तो पहली चीज है, इमाम जाफिर सादिक अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं,
امام آخری زمانے کی عدالت کے بارے میں جو بیان فرماتے ہیں وہ کیا ہے؟ امام فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم عدالت لوگوں کے گھروں میں ایسے چلی جائے گی جیسے سردی اور گرمی گھروں میں داخل ہو جاتی ہے. سردی اور گرمی کو آپ روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے. ویدر ہی چینجنگ ہے. کیسے گھس جاتی ہے؟ کہا عدالت ایسے لوگوں کے گھروں میں داخل ہو جائے گی اس حکومت کے اندر. اب آپ بہرحال اسٹارٹ, اب آپ ریورس انجینئرنگ لیں اس حدیث کی. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ کہ اپنے گھر سے عدالت شروع کریں, گھر میں عدالت کریں. میں باہر اتنا اچھا ہوں, السلام علیکم, التماس دعا, ماشاء اللہ, ابھی رمضان آئے گا, سب جزاک اللہ اور التماس, یہ سب کریں گے. گھر کے اندر انسان کیسا ہو جاتا ہے؟ ماں باپ کے سامنے آپ کو پتہ نہیں ہے, آپ کو ہی نہیں پتہ. جن کی شادیاں ہوئی ہوئی ہیں وہ اپنی زوجہ کے سامنے کیسے ہوتے ہیں؟ بچوں کے سامنے ہم کیسے ہو جاتے ہیں؟ عدالت آسان نہیں ہے, وہیں سے سٹارٹ لینا ہے. جو گھر میں عدالت قائم نہیں کر سکتا وہ امام کی حکومت میں کیا کام کرے گا؟ آپ سوچیں کیسے کرے گا؟ نہیں کر سکتا. تو پہلی چیز عدالت ہے. جانے محترم, اور یہ ظاہر ہے کہ انسان جو ہے وہ اس تک پہنچنے کے لیے اسے جو چیز اپنے وجود میں لے کر آنی ہے, ماہ مبارک رمضان بھی ہے اور بہار ہے, قرآن کا مہینہ ہے, اور عدالت تبھی ممکن ہے کہ جب انسان قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو متمسک کرے. قرآن وقت نہیں ہے میرے پاس کہ میں بہرحال اس موضوع پہ آپ کی خدمت میں گفتگو کر پاتا. ماہ مبارک ہے, رمضان آ رہا ہے. اذان محترم, قرآن کو اپنے ادراکات تک پہنچائے, صرف تلاوت تک نہیں رکھے, فہم رکھے. جہاں قرآن پینیٹریٹ کر گیا وہاں معاملہ تبدیل ہو جائے گا انسان کی زندگی کا. تو بہرحال اس کی کوشش کریں. دوسری چیز جو اس حکومت کے اندر ہوگی وہ رشد ہے, یعنی انہینس ہونا ہے. کس کا؟ فکری, اخلاقی اور ایمانی پیرامیٹرز کا, کہ انسان اپنی فکروں کو رشد دے. جو حکومت ہوگی اس میں انسان کی فکر چھوٹی نہیں ہوگی, انسان کا ایمان کم نہیں ہوگا, بہت بلند ہوگا, اخلاقی بلندی پہ ہوگا انسان اس حکومت کے اندر. اخلاقیات ایسے ہوں گے کہ انسان, مطلب آپ صحیح جو انسان کی ڈیفینیشن ہے وہ وہیں پوری ہوگی. جیسے ہم بازار کہتے ہیں بھائی جو بھی ہو انسان تو ہو کم از کم, بھائی مسلمان نہیں ہے تو کیا ہو گیا, انسان تو بنو. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی ایکچوئل جو انسان کی ایٹریبیوٹس ہیں اس کی ذات میں وہ کیا ہے؟ انسانیت ہے, اور وہ مر چکی ہے. اور وہ ایسی حکومت ہوگی کہ اس کے اندر انسانیت کمال پہ پہنچائی جائے گی. تو یہ انسان جو ہے وہ بہرحال, امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, امام فرماتے ہیں کہ جب ہمارے آخری ظہور فرمائیں گے تو وہ لوگوں کے سروں پہ ہاتھ رکھیں گے اور لوگوں کی عقل جو ہے وہ رشد کر جائے گی. آپ جانتے ہیں کہ علم اس ٹائم جتنا بھی ہے وہ کہتے ہیں کہ صرف دو ورڈ کے برابر ہے, دو حروف ہیں. جب امام آئیں گے تو علم کی سطح 25 ہو جائے گی. تو ابھی ہم صرف دو پر ہیں, اور انسان ظاہری کتنی ترقی کر گیا ہے کہ انسان جو ہے وہ جیمز ہب جو نیا جو آپ دیکھیں ٹیلیسکوپ ہے جس کے ذریعے سے, تو کتنے ٹریلین لائٹ ایئرس پر گلیکسی کو فاؤنڈ کر رہا ہے. پتہ نہیں کتنے ٹریلین لائٹ ایئرس کے بعد کوئی اور بھی گلیکسی ہے انسان کی. تو انسان کتنی درک پر, کتنا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے, صرف دو ہیں, اور ابھی انسان مزید ترقی کر رہا ہے. اے آئی کا دور ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس انسان کو جو ہے وہ آگے لیتی چلی جا رہی ہے. آپ یہاں بولتے ہیں چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں, آپ سوچتے ہیں چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. خوب, یہ بہرحال انسان ظاہری طور پہ ترقی کر رہا ہے, لیکن کچھ بھی نہیں ہے اس دور کے مقابلے میں. الاجل الاجل وارث خمے غدی الاجل الاجل
درود بھیجے محمد والے ہوں. اب بہرحال عقل کمال پہ پہنچے گی اور ایمان انسان کا, اس کی افکار خوبصورت ہو جائیں گی اور بہت خوبصورت فیصلے کیے جائیں گے. امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد ہوتا ہے, امام عقل کی ڈیفینیشن جب کرتے ہیں, عقل کی جب تعریف کرتے ہیں تو امام کہتے ہیں عقل حقیقی وہ ہے کہ جس کی سبب خدا کی عبادت کی جائے. یہ نہیں ہے کہ چار کتابیں پڑھ گئیں انٹلیکچوئل ہو گئے, جو دنیا کہتی ہے بڑے انٹلیکچوئل ہو گئے, یہ کیوں ہے, نمازیں یوں کیوں ہے, وراثت یوں کیوں ہے, فلانا یوں کیوں ہے. یہ جو دنیا جس کو انٹلیکچوئل کہتی ہے یہ دنیا کی تعریف ہے. معصوم کیا کہہ رہے ہیں, اصل عقل جو بیسٹ عقل ہے وہ یہ ہے کہ جس کے ذریعے سے خدا کی عبادت کی جائے. ابھی وقت نہیں ہے ورنہ عقل کا چیپٹر جو ہے وہ دوبارہ مجھے الگ کھولنا پڑ جائے گا. اگلی جو اس حکومت کی کوالٹی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر اتحاد ہوگا, ہم دلی ہوگی, لوگ آپس میں جڑے ہوئے ہوں گے. اس لیے تو بار بار جو ممبر سے یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ اتحاد امت, متحد رہیں. علماء کی طرف سے, مراجع اکرام کی طرف سے, آیت اللہ عظمیٰ سستانی حفظ اللہ, آیت اللہ عظمیٰ خامنائی, یہ سب سے بڑا پیغام کیا دیتے ہیں کہ قوم کو متحد ہوں, آپس میں اتحاد کریں, اتحاد بین المسلمین کریں. ہمارے یہاں پر بہت لوگ کہتے ہیں ارے مولانا صاحب پہلے اتحاد البین المومنین تو کر لیں بعد میں مسلمین ہوگا. تو بھائی مومن میں افتراق کب اور کیسے, مومن تو ہے ہی نہیں وہ کہ جو آپس میں اختلاف رکھتا ہو, تو مومن ہی نہیں ہے وہ. آپ تو آپ یہ چیز سوچتے کیوں ہیں کہ ہمارے اندر فرق پایا جاتا ہے, فرق تھوڑی پایا جاتا ہے. خوب بچہ ہے ایک ہی گھر میں, کسی کو کوئی چیز زیادہ اچھی لگتی ہے کسی کو کم اچھی لگتی ہے, تو کیا ہو گیا, ہے تو ایک ہی گھر کے نا, کوئی بات نہیں, کرنے دیں آپ اس کو. تو یہ آپ کی اپنی ذہن کی وسعتوں کو بڑا کرے. اپنے آپ کو اچھا سمجھنا اصل میں کم عقلی ہے. آپ دوسرے کو اچھا سمجھیں بولے یا وہ ہم سے اچھا ہوگا, تو آپ اس سے باہر نکلے. کب تک انہی مفاہیم کے اندر پھنسے رہیں گے, اتحاد بین المومنین, اتحاد ہی ہے بھائی, کیا ہو گیا ہے, اتحاد کبھی ٹوٹا ہی نہیں ہے. ولایت علی ابن ابی طالب سب سے بڑا اتحاد ہے زندگی کے اندر, اتحاد بین المسلمین, اتحاد بین المذاہبین. خوب اس اتحاد کی طرف جائیں, شرع صدر کی طرف جائیں, آگے کی طرف بڑھیں. خوب یہ جب آپ کریں گے تو کیا ہوگا. ایک حدیث بہرحال آپ سے اسی خدمت میں کہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, امام فرماتے ہیں کہ جب ہمارے آخری جو ہے وہ قیام کریں گے تو لوگوں کے دلوں سے کینہ ختم ہو جائے گا. تو اس کو ابھی سے ختم کریں, ابھی سے ختم کریں کینہ, نفرتوں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کریں, آگے کی طرف بڑھیں. جانے محترم ایک بڑے اسفائر کی طرف جو ہے وہ جائے. چوتھی چیز جو ہے وہ وہ ہے سلامت جسمی, جسم کا اور روانی طور پر سالم ہونا. وہ جو حکومت آئے گی وہ ڈیوائن حکومت ہوگی, تو وہاں پر انسان کی صحت بھی ڈیوائن ہوگی. یعنی وہاں دنیا کی دوائیاں نہیں چلیں گی, یہ جو بالا انسان دنیا کی, اور میڈیسن اگر ہوتی بھی ہے تو ڈیوائن میڈیسن ہوگی. لیکن دنیا میں جو دوائی دی جاتی ہے وہ کیا دی جاتی ہے, اگر آپ بولیں سارے ڈاکٹر اچھا کر دیں آپ کو, ساری بیماریاں ختم ہو جائیں, تو یہ میڈیکل اسٹور کا کیا ہوگا, اتنے بڑے بڑے ہاسپٹلوں کا کیا ہوگا, ڈاکٹروں کا کیا ہوگا, سوال تو ہے. تو اسی لیے سسٹم ایسا بنایا گیا کہ ایک بیماری اس کی ختم ہو دوسری شروع ہو جائے, یا اس کو پرولونگ کرو, یا اس کو بیماری کو دبا دو, ختم نہیں کرو. موسٹلی دوائیاں بیماریوں کو کیا کرتی ہیں, دبا دیتی ہیں, ختم نہیں کرتی, جڑ سے نہیں اکھاڑتی. لیکن اصل جو زندگی ہے وہ لائف سٹائل ہے. اگر انسان کی زندگی کا بہترین لائف سٹائل ہو تو وہ اپنے آپ کو بیماریوں سے کوپ کر سکتا ہے. تو اس حکومت کے اندر جسم سالم ہوں گے اور
इंसान ज़हनी तौर पर भी सालिम होगा। और अभी हम दोनों गड़बड़ में, बदन भी गड़बड़ में है क्योंकि लड़के वर्जिश नहीं करते, एक्सरसाइज नहीं करते, स्पोर्ट्स नहीं करते, हर वक्त मोबाइल हाथ में लेके बैठे रहते हैं, देखे रहते हैं, घर वाले माँ बाप भी तंग हैं, हम लोगों को शिकायतें कर करके थक गए, लेकिन हम लोगों को देखते हैं तो मौलाना के हाथ में फिर मोबाइल, मौलाना क्या करे, मौलाना जवाब ना दे तो मौलाना को बुरा भला लोग बोलते हैं, मौलाना इतने 24 घंटे हो गए आपको मैसेज किया, हम गरीबों का भी सुन लें, अबे भाई हमें मोबाइल में थोड़ी लिखा हुआ है अमीर कौन है गरीब कौन है, सारे एक जैसे आते हैं, देखते हैं, जितना हो सकता है जवाब दें। लेकिन जाने मोहतरम वो बाज़त ये इंसान आजकल रवानी तौर पर बीमार हो गया, और ये आपको और हमें ख़ुद प्रैक्टिस करनी है कि हम अपना स्क्रीन टाइम लिमिटेड करें, स्क्रीन टाइम को लिमिट करें। अगर आप इसको नहीं करेंगे जहन आपका माउफ हो जाएगा। रेज है, आप गूगल यूट्यूब पे देख लें, रेज घर के अंदर वाईफाई की इतनी ज़्यादा हैं कि आपके आप इसको रात को कोशिश करें कि इसको जितना रिड्यूस कर सकते हैं। फ़ोन को अपने तकिए के साथ मत रखें, उसकी इमिशन जो निकलती हैं, अभी किसी ने मुझे वायरल भेजी थी, मुझे रिसर्च बहुत नहीं कर पाया लेकिन भेजी कि आईफोन और इस तरह के फ़ोन साथ में पड़े रहते हैं वो जहन के ऊपर असरअंदाज करते हैं, उसके आईक्यू के ऊपर भी उसका असरअंदाज होता है। बच्चे आप देखें आजकल जो छोटे छोटे बच्चे हैं, आप इनसे बात करें बात ही नहीं करते, ये ज़ॉम्बीज़ बच्चे हो गए हैं। सुन अस्सलाम वालेकुम जी भाई बेटा जी, क्यों? क्योंकि हर वक्त यूँ है वो, घर के अंदर यूँ है वो। बच्चा इतना तेज़ हो गया, होमवर्क कर रहा हूँ, पढ़ाई कर रहा हूँ, माँ बाप बेचारों को क्या पता वो क्या कर रहा है, वो पढ़ाई कर रहा है, होमवर्क कर रहा है, बात नहीं करता बच्चा। कब ये जो नस्ल है ये ख़तरनाक है, फिज़िकल जाए, सलामत रवानी पे जाए, गुफ्तगू करें। और ये बहुत बेचैनी है, मैं मतलब हम खुद भी बैठे होते हैं, आप यकीन करें, अच्छा हमारा तो बहुत कम होता चांस होता है कि हमें मोबाइल छोड़ दे आदमी, भूल जाए आदमी ज़िंदगी में। हमारे मोबाइल जो हैं, वैसे मेरा अपना ज़ाती तौर पर है, मेरे जानने वाले भी शिकायत कर ऐसे कि कॉल कर लेता हूँ लेकिन मेरे मोबाइल कम्प्लीटली साइलेंट है, साइलेंट है बिल्कुल, वरना तो नमाज भी नहीं पढ़ सकते आप, सो भी नहीं सकते, खाना भी नहीं खा सकते। अच्छा हम लोगों को बेचैनी भी होती है, ओह फ़ोन आया होगा, नमाज में हिल रहा है, पता नहीं किसका फ़ोन होगा, किश्ती डूब गई कि कंटेनर दे मेरे भाई, कि तेरा क्या हो गया, वो बचने दो यार, छोड़ दो इसको थोड़ी देर के लिए ज़िंदगी में, नहीं कारोबार तो मैं ही चला रहा हूँ, बिटकॉइन तो मेरे पास है पूरी दुनिया के जो मुझे हिल रहा है। ये बेचैनी है, इस तरह आप है, आप 15 मिनट बैठ जाए मेरे साथ बगैर मोबाइल के, आप बैठे 15 मिनट बगैर मोबाइल के, भाई तो आप मौला की खातिर बैठे हुए इस टाइम, उसमें भी कई लोग मोबाइल लेके यूँ बैठे हुए हैं, अपने मैसेज भी देख रहे हैं पीछे पीछे, अभी देखो मौलाना साहब सुन रहे हैं, देख रहा हूँ मैं आपको, सब कुछ जानता हूँ अच्छी तरीके से, जाने होता हूँ। आसान नहीं है, बेचैनी है, सलामत रवानी बड़ा बहुत इम्पोर्टेंट है इस टाइम। सबसे बड़ा मसला इस टाइम ब्रेन है, ब्रेन, यही ब्रेन है जो कायनात को तस्खीर कर सकता है, यही ब्रेन है। इस ब्रेन को इन्हेंस करेंगे तो पूरी गैलेक्सी आपको समझ में आएगी। वैसे भी साइंस भी ये कहती है कि जो अल्फाज जबान से निकले हैं वो इस कायनात के आखिरी कोनों तक टकराते हैं जाके, कितनी बड़ी गैलेक्सी है, और आवाज़ें जो निकली हैं वो आज तक कायम हैं। हमारे पास डिवाइसेस ढूंढी जा रही हैं कि उन आवाज़ों को एक्सट्रैक्ट किया जाए। इसीलिए कहा गया कि बोलते वक्त सोच के बोलो, जो बोलोगे वो ख़त्म नहीं होगा। मौलाए कायनात हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम, इमाम इरशाद फरमाते हैं कि खामोशी सुकूत हिकमत के दरवाज़ों को खोलता है। तो ये इंसान साइकोलॉजिकल अपने ऊपर देखे बात करे। तो बहरहाल पांचवी चीज़, और बहरहाल उसके बाद सवालों के जवाब जो बहरहाल आप लिख रहे हैं, उस दौलत में, उस सिस्टम में खैर और बरकत फरावान होगी, खुदा की तरफ से जो लुत्फ़ और करम होगा वो फरावान होगा, उसकी कोई लिमिट नहीं होगी। और यही वजह है, और ख़ुद खुदावंद मुताल कुरान में भी इरशाद फरमाता है कि अगर शहर के लोग ईमान लेकर आएं और तकवा इख्तियार करें तो बरकत के दरवाज़े ज़मीन और आसमान में उनके लिए खोल दिए जाते हैं। तो
اللهم صل محمد. تو بہرحال خصوصیتیں بہت ساری ہیں. بہرحال یہ تو اتنی چھوٹی حکومت تو ہے نہیں جو اتنی جلدی ختم ہو جائے آپ کے اتنے گھنٹے کے اندر. تو میں بھی ساری نہیں بتاؤں گا, ایک دفعہ تھوڑی بار بار بلائیں تو بار بار بلاؤں گا میں آپ کو. تو مسئلہ یہ ہے, تو یہ کہ بہرحال ان خلاصہ یہ ہے کہ یہ جو 6 فٹ ہے نا, اس کے اوپر حکومت کو لے کر آئیں. پہلے ظہور یہاں کریں, پھر ظہور یہاں ہوگا. تو پہلے اپنے آپ کو ظہور میں داخل کریں, اس کے بعد ظہور ہو جائے. جو خود ظہور میں داخل ہو گیا اس کے لیے کوئی پریشانی نہیں, وہ ظہور میں ہے, وہ ظہور میں زندہ ہے, وہ ظہور میں ہی زندہ رہے گا. تو بہرحال سوالات جو ہیں وہ اگر کچھ ہیں تو مجھے دے دیں, تو میں جو ہوں وہ بہرحال آتا ہوا. جب فلسطین کی جنگ شروع ہوئی تو بہرحال لوگوں کی پرسپشن جو تھی وہ کہ شاید بہت جلدی جو ہے وہ معاملہ سمٹ دیا جائے گا اور بس ظہور ہونے والا ہے. تو جب یہ حالات تھے تو بہت لوگوں نے ویڈیو بنائی, یوٹیوب پہ لوگوں کے بیان آنا شروع ہو گئے. میں کہیں کسی ملک میں تھا, بہرحال ٹریول کر کے میں واپس آیا تھا, اور کچھ چیزیں پھر کچھ میرے زندگی میں کچھ حادثے, تو میں کوئی بیان نہیں دے پا رہا تھا. مجھے کئی لوگوں نے بولا یار بخاری صاحب غائب ہو گئے فلسطین کے معاملے میں, پتہ نہیں کہاں چلے گئے. میں ابزارو کر رہا تھا کہ ہو کیا رہا ہے, کوشش میری یہ تھی. تو میں نے ہمارے ایک بہت اچھے عالم دین ہیں, پاکستانی ہیں اور متخصص ہیں, آپ کے یہاں بھی شاید آ چکے ہیں, اور ان کو میں نے فون کیا. مہدویت پر ان کا کام بہت اچھا ہے. تو میں نے کہا آغا صاحب آپ کا مطالعہ ہم سے بہت زیادہ ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو ہو رہا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں ابھی تو بہت کچھ باقی ہے, یہ تو مقدمہ ہے اس طوفان کا کہ جو یہ ظاہر ہم نے طوفان نام رکھا اس کا, لیکن کہا یہ تو لہر ہے اس طوفان کے لیے. تو میں بڑے آرام سے ہو گیا. اور میں نے باقی دوست میرے کچھ پریشان تھے, جو بزنس مین دوست ہیں نا ہمارے, وہ بڑے جلدی پریشان ہو جاتے ہیں, مولانا کیا ہوگا, کہاں پیسہ کہاں ڈالیں, نکالیں کیا کریں. میں نے کہا کچھ نہیں ہونے والا, کہہ رہے ہیں ان کا سب یہی ہے, ابھی ٹینشن نہ لیں, کچھ نہیں ہوگا. وہی آپ کے سامنے ہو گیا, 4 مہینے ہو گئے ہیں. ٹھیک, ایسا نہیں ہے کہ کچھ نہیں ہوا, بہت کچھ ہوا اور یہ بہت کچھ ہوتا رہے گا. یہ پارٹ ہے, سسٹم کا پارٹ ہے. ہماری جو ذمہ داری ہے ہم اس کو ادا کریں. جس کی ذمہ داری جہاں ہے وہ اپنی ذمہ داری ادا کر رہا ہے, ہماری ذمہ داری ہے ہم یہاں ادا کریں. ہم اپنے ملک میں کیا کر سکتے ہیں, ہم آواز اٹھا سکتے ہیں, آواز اٹھائیں, ہم آرٹیکل لکھ سکتے ہیں, آرٹیکل لکھیں, ہم تصویر پوسٹ کر سکتے ہیں, ہم اویئرنیس کریٹ کر سکتے ہیں, ہم اویئرنیس کریٹ کریں, لوگوں تک اس بات کو بہرحال پہنچائیں. آپ کی بات ضائع نہیں ہوگی. میں آپ کو بتا رہا ہوں, بعض لوگ کہتے ہیں جی ہمارے مشورے کا کیا فائدہ, ہماری بات کا کیا فائدہ ہے جو دنیا میں ہو رہا ہے. ہو رہا ہے نہیں, قرآن سے جانے محترم. بہرحال یہ میں نے ریویل نہیں کیا, کسی اور عالم دین نے اس بات کو ایکسٹریکٹ کیا. میں تو آپ کی خدمت بیان کر رہا ہوں کہ مشورہ اور اپنی ذمہ داری بیان کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے. قرآن بیان کر رہا ہے, کیسے بیان کر رہا ہے, حضرت یوسف کے بھائیوں نے فیصلہ کیا کہ حضرت یوسف کو مار دیا جائے, مار دیا جائے. ایک بھائی نے مشورہ دیا مارو نہیں کنویں میں ڈال دو, مارو نہیں. میں وہ بھی بولتا میں کیسے بولوں جب سارے بڑے بڑے مارنے کو تیار ہیں, تو میرا مشورہ کام آئے گا کہاں؟ نہیں, کنویں میں ڈال دو. اس ایک مشورے نے حضرت یوسف کو
मिस्र का बादशाह बना दिया। तो आप बोले यार मेरी एक पोस्ट डलेगी, मेरा यूं डलेगा, इससे क्या फर्क पड़ेगा, मैं फलानी ड्रिंक नहीं पीऊंगा, मैं फलानी चीज नहीं खाऊंगा, इससे क्या फर्क पड़ेगा? फर्क पड़ेगा, पड़ेगा, फर्क पड़ेगा। आप अपनी जिम्मेदारी आयत करें, आप ना खाएं, आप ना पिए, आहिस्ता आहिस्ता हर जगह, कहीं और नहीं तो कम से कम आपकी जात पे तो फर्क पड़ेगा। रोजे कयामत में आप कुछ तो कह सकेंगे, मैं तो परवरदिगार ये कर सकता था, मैंने किया। तो इसलिए अपने आप को कमतर ना समझे। ये कई सवाल मिक्स करके मैंने आपकी खिदमत में जवाब दे दिए। ज़हूर इमाम की तमाम निशानियां मुकम्मल हो चुकी हैं, क्या ज़हूर भी हो चुका है? मैंने कहा तो सही आपको कि बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं जो ख़ास चंद शराइत जिसे आप कहते हैं ज़हूर की क़त्ई निशानियां, वो चंद हैं, वो जब होंगी उसका अपना टाइम है, ना हमारे पता है वो कब होगी। आसमान है, कत्ल नफ्स ज़खिया है, ज़मीन का मदीना और मक्का के दरमियान में धंसना है, ये सारी चीज़ें बहरहाल हो सकता है एक ही दिन में पूरी हो जाएँ, इसका हमें नहीं पता। और ये खुदा का वादा है, अगर कयामत में एक दिन भी रह जाएगा तो खुदा एक दिन को इतना एक्सटेंड कर लेगा कि ज़रूर हो जाएगा। तो आप और हम उम्मीद से रहें, परेशान ना हो, और अपने आप को इतना बड़ा कर लें कि आपको ज़रूर में दाखिल। जो लोग इस दुनिया से जा चुके हैं, क्या वो ज़रूर के वक्त में उनको मौका मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। आप दुआ हैत पढ़ते हैं, क्या कहते हैं कि परवरदिगार मुझे जो है वो कफन पहनाऊंगा, मुझे कब्र से उठाया जाए। रिवायत है जो 40 दिन फजर की नमाज के बाद सूरह अहद की तिलावत करता है तवज्जो के साथ, उसे कब्र से उठाया जाएगा। दौरे इमाम में सिलसिला मर्जियत की क्या हैसियत है, क्या किरदार है आपके सामने नज़र आ रहा है, क्या हैसियत और क्या किरदार है? और इसी तरह निज़ाम विलायत फकी, ये सब देखें, ये सिस्टम के बगैर कोई भी चीज़ नहीं हो सकती है। सिस्टम इम्पोर्टेंट है, विदाउट सिस्टम आप बड़े सिस्टम में पेनिट्रेट कर ही नहीं सकते हैं। पहले बड़े सिस्टम के अंदर आप कैसे होंगे? आप सिस्टमैटिक नहीं हैं, यानी आपकी ज़िंदगी में नज़्म नहीं है, आपकी ज़िंदगी में कोई बरनामा रेजी, कोई टाइम टेबल, कोई परफेक्ट रूटीन नहीं है। आप दुनिया में ज़ाहरी तौर पर भी कामयाब नहीं हो सकते। छोटी सी मिसाल है, मिसाल के तौर पर यहाँ दुआ कमेटी प्रोग्राम कराती है, अगर इनका सिस्टम सही ना हो, टाइम सही ना हो, ऑडियो सही ना हो, वीडियो सही ना हो, ये सिस्टम है, बहरहाल ये जो भी है, आप आ रहे हैं, जा रहे हैं, पसीराई है, पार्किंग है, वो ये सिस्टम ना हो तो ये प्रोग्राम हो ही नहीं सकता। होगा तो हैपहैज़र्ड होगा। तो एक छोटे से एक प्रोग्राम के लिए आपको कितनी तैयारी, जवान जो कर रहे होते हैं कितनी तैयारी करते हैं, कितनी तैयारी की ज़रूरत है छोटे से काम के लिए, जो कुछ घंटों के लिए। तो आप सोचेंगे वो जो कायनात की ऐसी हुकूमत की जिसके अंबिया इंतज़ार कर रहे हैं, उस सिस्टम तक जाने के लिए आप बगैर सिस्टम के जाएंगे, आपको सिस्टमेटिक होना पड़ेगा। तो कौन सा सिस्टम लेके जाएगा? अब आप बोले सोशलिज्म, इकोनॉमिकल कम्युनिज्म, जमहूरी निज़ाम तो आपने देख लिया माशाल्लाह, तो ये सब कौन सा लेके जाएगा? हर कोई तो अपनी तरफ लेके जा रहा है। तो कोई तो सिस्टम ऐसा हो कि जो इलाही सिस्टम के करीब कर सके आपको। तो अगर कोई अच्छा सिस्टम है तो ले आए, तो अगर नहीं है तो जो है भाई उसको फिर फॉलो करो और उसी के जरिए से अपने आप को आगे लेके जाओ। ये तो सवाल खत्म हो गए, अगले सवाल सलवात भेज दे मोहम्मद वाले को। आज के जवान के लिए इल्म का हसूल जरूरी है या पैसा कमाना? आजकल के हालात और इसके हवाले देखें, इल्म का ताल्लुक शऊर से है। इंसान बहुत सारी टर्म मंदा मेंबर पे इस्तेमाल नहीं कर सकता, शेख साहब समझ गए। तो इजहार मोहतरम, इल्म जो है उसका ताल्लुक है शऊर से, इंसान के इदराक से। आप किसी को कुछ चीज़ सिखाते हैं तो जैसे वो पहले था वो पहले वाला नहीं रहता, वो तब्दील हो जाता है। आप बच्चे को कुछ सिखाते हैं, बेटा बैठना ऐसे है, उठना ऐसे है, बड़ों का एहतराम करना है, बच्चा बड़ा अदब हो जाता है। हत्ता बहुत माजरत के साथ, मतलब आप किसी जानवर की तरबियत करते हैं तो वो जानवर भी बड़ा बहादब हो जाता है जब आप उसको मार कर, तो घोड़ा आपने जंगल से लिया, कहीं से लिया, आप उसको मार करते हैं, सिखाते हैं
कैसे चलना है, कहाँ बैठना है, कैसे रुकना है, इंसान उसकी तरबियत करता है, बहरहाल वो जानवर। तो इसका मतलब क्या है, इल्म इंसान को बाअदब बनाता है, बाशऊर बनाता है, इंसानियत इखलाकियात उसको सिखाता। तो इल्म कभी भी इसलिए हासिल नहीं किया जाता कि उससे इंसान जो है वो पैसे कमाए, दोनों चीज़ें अलग है। पैसे कमाने के लिए हाँ, अब एक चीज़ है कि जो आपके अंदर क्वालिटीज इनहांस करेगा, अब आप बोलेंगे ये चीज़ जो मैं सीखूंगा, ये सीखना जो है वो मुझे लेके जाएगा, लेकिन जो असल इल्म की तारीफ है वो कुछ और है। जिसे हम दुनिया कहते हैं ये तो स्किल्स हैं, मिसाल के तौर पर साउंड सिस्टम जो चला रहा है ये उसकी स्किल है, उसने सीखा है, अगर वो सही नहीं सीखेगा तो उसको यहाँ नहीं बुलाएंगे, ये यहाँ नहीं रखेंगे। तो इसी तरह जो चीज़ें हैं, आप ऑनलाइन कोर्स कर रहे हैं, ई कॉमर्स सीख रहे हैं, या मतलब आजकल आप कोई भी इंसान चीज़ें करता है, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, चाहे वो मेडिकल हो, ये सारी चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता इंसान की स्किल्स हैं, वो उस प्रोफेशन को चाहता है या उसकी तरफ आता है, तो यही प्रोफेशन उसकी ज़िंदगी को, चीज़ों को बेहतर भी करता है और साथ साथ। लेकिन असल इल्म की तारीफ जो है वो साहिबान इल्म ने की है, और वो इमाम जाफिर सादिक अलैहिस्सलाम चले अल्लाह, इमाम इरशाद फरमाते हैं कि खुदा जिसके कल्ब पर चाहे उसके कल्ब पर इल्म उतारता है। क्यों? इल्म नूरुन, इल्म नूर है, जिसके कल्ब पे खुदा चाहता है उतारता है। तो बहरहाल अब ये कि फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, खूब ये सारी चीज़ें दुनियाई चीज़ें हैं, इसको आप नॉलेज कह सकते हैं, आप इसको जो भी कह सकते हैं, किसी तरीके से इसको आप करते हैं। हाँ कि अब मौलाना साहब मैं, मेरे घर वाले मुझे पढ़ा रहे हैं डिग्री लूँ ताकि मैं नौकर बनूँ, खूब देखें, अगर आप इतना कुछ करके भी कुछ नहीं कर रहे हैं तो ये तो आपकी अपनी नाअहली, आपको करना चाहिए। लेकिन वालदैन का असल हदफ जो है वो ये नहीं होना चाहिए कि मैं इसको इतना पढ़ा लिखा लूँ तो ये पैसे कमाए। आप उसको अच्छा पढ़ाएं लिखाएं ताकि वो एक अच्छी ज़िंदगी गुजारे। हदफ में फ़र्क हो जाता है, जब इंसान सिर्फ फाइनेंशियल मैटर मादे के पीछे भागता है तो फिर इंसानियत नहीं देखता। मतलब बिल्कुल एक माँ बाप ने एक बच्चे को डॉक्टर बनाया कि बेटा इंसानियत की खिदमत करनी है, आपने खुद अच्छा हासिल करनी है, और बहरहाल अब वो अच्छा डॉक्टर बन गया, अच्छी जगह बैठा हुआ है, प्रोफेसर भी है, पढ़ाता भी होगा, ऑपरेशन भी करता होगा, लेकिन क्योंकि इंसानियत है तो वो उसने हफ्ते में एक आध जगह किसी जगह पर जाकर फ्री प्रैक्टिसिंग भी करता होगा। मैं जानता हूँ ऐसे डॉक्टरों को, किसी गरीब इलाके में जाके कैंप लगाता होगा, किसी को मशवरा भी देता होगा। एक ये बच्चा है, एक दूसरा बच्चा है कि सामने लाश तड़प रही है मगर पहले कहता है पहले पैसे डालो तो फिर मैं इसका इलाज करूँगा। तो ये इल्म ने उसे इंसान नहीं बनाया, ये मादा पर। ये भी दोनों चीज़ें आपके सामने, आपके अपने ऊपर हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में देखें। पैसा जो है ये भी सुन लें, ये हमारा नहीं है, काला मासूम है जाने मोहतरम, हम अपनी तरफ से कोई कुछ कह भी नहीं सकते। रिस्को रिस्कान तालिबुन व मतलूबुन, मौलाए कायनात का नहजुल बलागा में हिकमत है कि रिस्क दो तरह का है, एक वो जिसके पीछे तुम भाग रहे हो, एक वो जो तुम्हारे पीछे भाग रहा है। मन तलबत दुनिया, और जो दुनिया को तलब करता है दुनिया उसको उखाड़ के फेंक देती है। दफन हो गए सारे जो दुनिया को तलब करते थे, कहाँ चले गए सारे? फिरौन कहाँ गया, नमरूद कहाँ गया, कारून कहाँ गया, जिसके खजाने ऊँटों के ऊपर सिर्फ चाबियाँ लदी होती थी, कहाँ गया? मन तलब आखरा, और जो आखरत को तलब करता है दुनिया उसके पीछे भागती है। रिस्क हम सब का लिखा हुआ है, खुदा ने लिखा है। हाँ कोशिश, अब यहाँ जाके ना घर जाके बैठ जाएगा मौलाना साहब ने बोले रिस्क लिखा हुआ है, हमने कहा नहीं, कोशिश करनी है, मेहनत करनी है, जो सुजू करनी है वो आप तक पहुंच जाएगा। ये अब जो आपकी ज़िंदगी में रिस्क को बढ़ाना, रिस्क को कम करना, इंसान के आमाल के ऊपर भी डिपेंड करता है। इंसान बाज़ अवकात ऐसी गलतियां करता है रिस्क कम हो जाता है, तंग हो जाता है। इंसान बाज़ ऐसे अमल करता है जिससे रिस्क उसका खुल जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर रिवायात कहती हैं सदका देकर अपने रिस्क में इजाफा करो। तो ये बहरहाल ये थोड़ी सी जहनीत को
और ऐसा नहीं है पैसे कमाएं आप, मैं मना नहीं कर रहा, अच्छे पैसे कमाएं ताकि लोगों को दें, तकसीम करें। भाई मुबारक है, रमज़ान है, कई लोगों के घरों में मुश्किलात होंगी, राशन डालना, ये सारी चीज़ें बारह लोग ही करेंगे और कौन करेगा। इमाम के दौर में साइंस और ज़्यादा तरक्की करेगी जी, बिल्कुल तरक्की करेगी। अब कितनी करेगी, मैं तो उस दौर में अभी जाऊँगा तो पता चलेगा भाई, करेगी तरक्की इंशाल्लाह। हाँ ये बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन एक बड़े से बड़ा प्रॉब्लम है कि कोई किताबें बताएं हमें उर्दू की किताबों का। मेरा बड़ा प्रॉब्लम है कि मैं उर्दू की बहुत सारी किताबों से वाकिफ़ नहीं होता यहाँ, क्योंकि मुझे अक्सर पता नहीं चल रहा होता। किताबें तो बाज़ार में बहुत होती हैं, आप बुक सेंटर हों, यहाँ पर भी शायद हों, आप लगते होंगे। हमेशा ये देखें कि बहरहाल राइटर कौन है, किताब लिखने वाला कौन है, ये बड़ी इम्पॉर्टेंट है। और अगर ट्रांसलेशन है किसी अच्छी बड़ी किताब की, जो अरबिक में या पर्शियन बुक्स हैं इमाम ज़माना पर, तो वो किताबें आप पढ़ें, ख़ास तौर पे वो किताबें की जिसमें मासूमीन की रिवायात है, वो ज़्यादा तासीर और असर गुजार होती हैं उलमों के। कोशिश कर रहे हैं दोस्त अहबाब, जब जमकरान में एक किताब प्रिंट हुई है, आयतुल्ला खिराजी ने लिखी है, रोज़ा नाही आलम गैब, वो अभी हमारे एक दोस्त इमाम ज़माना पे किताब है, वो अभी ट्रांसलेट हो रही है, आखिरी मराइल पर है, इंशाल्लाह वो आएगी तो हम उसको इंशाल्लाह यहीं पाकिस्तान में प्रिंट करवाएंगे और आपकी खिदमत पेश करेंगे। तो हमारी भी कोशिश है कि बहरहाल ये सारी चीज़ों की तरफ इंसान आगे बढ़े। गज़ा और फ़लस्तीन के हालात की वजह से हम अपनी ईद को किस तरह बनाएं, तो बहरहाल देखें, बहरहाल आप का बातनी तौर पर गमज़दा होना भी ज़रूरी है, प्रैक्टिकल भी होना ज़रूरी है, अपने बच्चों को बताना भी ज़रूरी है। आप बहुत ज़्यादा उस तरीके से खुश हों या ना हों, असल ये है कि आप उसके लिए कर क्या रहे, कम से कम उन बच्चों की खातिर अपने मुल्क में, अगर वहाँ तक नहीं पहुँच सकता कुछ आपका, तो अपने मुल्क में भी आपके बच्चे हैं जो ज़रूरतमंद हैं, आप उन तक चीज़ों को पहुँचाएँ, शायद उससे भी आपको तस्कीन हो जाए। और यकीनन इसमें कोई शक नहीं है कि जो हालात हैं उसमें गमज़दा होना इम्पॉर्टेंट है। और बच्चों को आप यही बताएंगे, बेटा ये नहीं खाओ, वो नहीं खाओ, ये चीज़ें नहीं खाओ, बहरहाल कोशिश करें। जैसे अभी आपके यहाँ कुछ चीज़ें मैं देख रहा था, नई प्रोडक्ट भी मार्केट में, जिन जगह बनती है तो नई प्रोडक्ट आ जाती है, स्मार्ट बिजनेसमैन यही होता है, अपॉर्चुनिटी ढूँढ रहा होता है। तो बहरहाल कोशिश करें ताकि जहन इस दगदगे को लेकर जाए। बच्चा देख रहा होगा कि घर में कोई माहौल ही नहीं है, कोई जिक्र ही नहीं है, कोई गुफ्तगू ही नहीं है, तो वो बच्चा कभी भी अदालत ख्वाह नहीं हो सकता। लिख के दें यार, सवाल ऐसे करना मना है, ये सिस्टम ऐसे ही है भाई, सिस्टम के खिलाफ मैं चलूँगा तो सिस्टम ख़राब हो जाएगा। आप लिख के दे दें, वो सवाल आपको दे देंगे। आगा ज़हूर तब होगा जब हर तरफ जुल्म जुल्म होगा, नहीं भाई, इसका मैं जवाब आपको दे चुका हूँ, ऐसा नहीं होगा। यकीनन दुनिया में जुल्म और जबर बढ़ेगा, उसी तरीके से इंसानियत बढ़ेगी, तभी इमाम का ज़ोर होगा। बड़े जी सलवात भेजते मोहम्मद वाले बहरहाल खुलासतन आपकी खिदमत में जो टूटे फूटे अल्फाज मैंने आपकी खिदमत में बयान किए, कोशिश यही करें जाने मोहतरम में बार बार अपने आप से पहले और फिर आपसे नसीहत के, आने वाला महीना बहुत इम्पोर्टेंट महीना है, रमज़ान क़ुरान नाते के क़ुरान का महीना है। आप चाहते हैं कि वक्त के इमाम के करीब हों तो इस महीने में क़ुरान के करीब हों, जितना आप क़ुरान के करीब होंगे उतना आप इमाम के करीब होंगे। ये प्रैक्टिस करें ताकि आप इस महीने में इमाम के वजूद को अपने वजूद से महसूस कर पाएँ, और यही एहसास आपको इमाम के और करीब करेगा। बड़े बड़े उल्मा और ऐसी हस्तियां कि जो इमाम के बहुत करीब थे या इमाम को जिन्होंने दर्क किया, उनकी ज़िंदगी में बास की ऐसी ज़िंदगी है जाना। सुबह अपनी दुआ अहद से करें और शाम अपनी ज़ियारत आले यासीन से करें। तो बहरहाल किसी न किसी बहाने से अपने आप को इमाम के करीब करें। आखिर में बहरहाल दुआ वो हैं कि परवरदिगार तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे वास्ता इन अय्याम का, तुझे वास्ता इस
मौत का कि जो इस महीने में दुनिया में आए, परवरदिगार उन्हीं के ज़हूर में ताजील अता फरमा, हमें उनके नासरों उनके मददगारों में शुमार फरमा। जितने हाजरीन बैठे हैं परवरदिगार इन्हें वक्त के इमाम के करीब होने की तौफीक अता फरमा, हमें अपने इमाम के ज़हूर के लिए ज़मीना फराहम करने की तौफीक अता फरमा, हमारे इस गुफ्तगू को हमारी इस महफिल को ज़हूर के लिए एक मुकदमा बना, हमारे इमाम को हमारे हाल से हमारी कैफियत से राज़ी फरमा। परवरदिगार दुनिया में जहाँ जुल्म हो रहा है, ख़ास तौर पर फ़लस्तीन में, गज़ा में और जहाँ जहाँ, परवरदिगार उन मज़लूमों की हिमायत फरमा, मुसलमानों की, और वो जो लोग कोशिशें कर रहे हैं इस अमर में उनको तौफीकात में उनकी इजाफ़ा फरमा। उलमाए कराम, मराजे कराम जो भी दीन के लिए अपनी कुर्बानियाँ दे रहे हैं, परवरदिगार उनकी तौफीकात में उनके अजर में इजाफ़ा फरमा। हम सब के मरहूमीन की मगफरत फरमा, अहले बैत की शफात नसीब फरमा, जो बेरोज़गार हैं उन्हें रिस्क हलाल अता फरमा, जो बरसरे रोज़गार हैं रिस्क में तरक्की अता फरमा, जो बे औलाद हैं औलाद साले और नेक अता फरमा। बहुत सारे लोग जान मोहतरम मरीज़ हैं, मेरे कज़न जो हैं वो बहरहाल दो मरीज़ हैं कैंसर, उनको डायग्नोस हुआ है अभी रिसेंटली, और भी मरीज़ हैं मेरी फैमिली में, मेरे दोस्त अहबाब, कई लोगों ने मुझे मैसेज किया है, बोला है कि फ़लाने मरीज़ हैं। आपके भी यकीनन मरीज़ होंगे, दोस्त अहबाब, हमसाए, रिश्तेदार। परवरदिगार तुझे वास्ता इस महीने का कि जिसमें तूने रहमतें बरकतें मगफरतें नाजिल करनी है, उस महीने के सदक़े में तमाम बीमारों को शिफाए कामला और आजलाता फरमा। परवरदिगार हम ख़ताकार हैं, गुनाहगार हैं, हमें मगफरत की तौफीक अता फरमा, हमें आने वाले महीनों की ताक रातों को दर्क करने की तौफीक अता फरमा, हमें कुरान की तिलावत की तौफीक अता फरमा, हमें कुरान को समझने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह परवरदिगार हमारे मुल्क पाकिस्तान को इज्जत और इस्तेहकाम अता फरमा, आपस में मुसलमानों को, पाकिस्तानियों को मोहकम और इत्तेहाद की तौफीक अता फरमा। परवरदिगार दुश्मनान इस्लाम अगर हिदायत के काबिल हैं तो उन्हें हिदायत अता फरमा, और अगर हिदायत के काबिल नहीं तो उन्हें नेस्त और नाबूद फरमा। और जो बहरहाल जिन जवानों ने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है, दुआ कमेटी के यहाँ जवान है, परवरदिगार इनकी तौफीकात में इजाफा फरमा, इसी तरह इन्हें इससे बेहतर से बेहतर अच्छे से अच्छे प्रोग्राम करने की तौफीक अता फरमा। यहाँ की ऑर्गेनाइजेशन कमेटी जंजुमन जो भी लोग हैं, बहरहाल परवरदिगार उनकी तौफीकात में भी इजाफा फरमा। दाम दरम सुखन में जिस जिसने भी जो भी अपना काम किरदार अंजाम दिया है, परवरदिगार उन्हें बीवी सईदा सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में अजर कसीर अता फरमा। अल्लाहुम्मा अरज़ुकना ज़ियारतुल हुसैन फ़िद दुनिया व शफ़ातहु फ़िल आख़िरा सलावात बे मुहम्मद व आलिहि। कि आपको जो कॉम्प्लेट मिला उसके मोबाइल नंबर लिखा हुआ है, आप लोग जो है वो उस नंबर के जरिए इस ग्रुप के साथ मुतसर हो जाइए।